with the National Center for the Performing Arts. We are celebrating 50 glorious years of this institution, and we are extremely thankful to all the artists and, of course, you audience members for being with us for this entire journey. Thank you so much. Let's start with a very big clap. Also extremely honored. I head the dance programming here at the NCPA. I've been working here only for 6 years, and it has been an absolute honor to work with people who have spent decades working for this institute. Many of them are here, some of them are not. Let me start by thanking everyone. We have with us the first presentation of our dance appreciation that is part of our NCPA programming for the 50 years. We have Uma Dogra ji, Shustri Uma Dogra ji. A Kathak appreciation. A few words. Umaji needs no introduction, but still a few words. Vidushi Uma Dogra is one of the leading Kathak exponents. She is the senior most disciple of late Guru Pandit Durgalalji of Jaipur Gharana. For her 48 years contribution in field of dance as performer, teacher, choreographer and author, she has been conferred with the Sangeet Natak Academy Award from Government of India, Kriti Puraskar and Gaurav Samman from Government of Maharashtra, Honorary Doctorate of Art from ITM University of Raipur. She has been conferred with Honorary Member of Minute on Concert Association Japan for spreading peace and happiness through dance. She is founder and managing trustee of Samved Society for Performing Arts. Under its banner, for the last 29 years, she has been organizing two major dance festivals, Pandit Durgalal Festival and Raindrops Festival of Indian Classical Dance. Umaji has also written a book in praise of Kathak. She has also filmed her guru, and the name of the film is Nirvana Through Dance, Pandit Durgalal Ji Ke Upar. I'm so happy to have Umaji with us. Thank you very much, Swapna. Thank you. Just after Umaji's session, we have an appreciation session on Bharatanatyam by Dr. Sandhya Purecha. Please to stay with us. Very, very good afternoon, respected Gurujan, who are all sitting here. Thoda sa dil dhadak raha hai aap sab logon ko dekh ke. And all the student of dance, the dance lovers, and I can see the few guests from the foreign country. I think you are Japanese. Hai konnichiwa. Again ke desu ka? Hi. So, really happy to share my journey here with all of you. It is a lecture demonstration. I don't know on what I have to give a lecture. I'm a Kathak dancer. I think Kathak is my subject. I will talk about that only. So, first of all, I would like to thank NCPA also, Swapna Kolpa also, because it's the celebration, 50 years completing NCPA. And thanks because they gave me this opportunity to be part of this festive season. Thank you very much. And here I'm going to talk about something which is thoda sa hatke hai. I'm not talking here about Kathak. Jo mujhe samajh mein aa raha hai, yahan pe kafi Kathak ko jankar log baithe hue hain. From last 55 years, I'm practicing Kathak as a student, as a dancer, as a teacher, as a promoter of art. So, usko madde nazar rakhte hue, main aapko thoda sa past, jo past main janti hun, Kathak ka, jo maine apne guru se suna hai, or the present which I have seen with my own eyes, and the future which I am looking what is happening in this Kathak world, that I am going to share with all of you. So, here. So, Natya Shastra mein jo ek shlok likha gaya, usko usse shuruat karti hun. Na tat gyanam, na tat shilpam. Na sa vidya, na sa kala, na ase yoga, na tat karma. Natya asim yat na drishyate. Koi bhi aisa gyan, koi bhi aisa yog, koi bhi aisi vidya nahi hai, jo Natya Shastra mein na ho. Geet, vadya, sangeet, abhine, bhav, katha, aur bhi 64 kalayin, in sab ka samanve hume natya shastra mein milta hai.
शास्त्र में जो लिखा है वो टिल डेट इट इज सो परफेक्ट जेल विद आवर इंडियन क्लासिकल डांस आर्ट फॉर्म्स बट विद द टाइम विद द सिचुएशंस डांस हैज चेंज्ड एंड विल बी चेंजिंग स्लोली स्लोली एंड इट हैज टू थोड़ा सा फोन साइलेंट मोड पे कर दीजिए प्लीज थैंक यू कथक डांसर हूँ और पिछले फ्रॉम लास्ट 45-46 ईयर्स आई एम परफॉर्मिंग ऑल्सो एंड फ्रॉम लास्ट 55 ईयर्स आई एम लर्निंग ऑल्सो व्हेन यू परफॉर्म व्हेन यू टीच यू लर्न टू हम सभी जानते हैं कि कथक जो है मंदिरों से नॉट ओनली कथक आई थिंक ऑल द डांस फॉर्म हैज स्टार्टेड फ्रॉम द टेम्पल्स ओनली हम लोगों को कहा जाता है कथा कहे सो कथक कहलाए उस समय के जो कथाकार थे वो बड़े डिफरेंट थे तीनों कलाओं में निपुण थे टुडे वी डांस एंड वी से वी लर्न फॉर फर्स्ट ऑफ ऑल वी लर्न फॉर 5 years 10 years वी कॉल अवर सेल्फ कथक डांसर बट इट्स नॉट ट्रू उस जमाने का जो कथाकार होता था वाद्य भी उसी ढंग से बजाता था गायन भी उसी परफेक्शन से करता था जिस परफेक्शन से वो नृत्य करता था And moreover, what I have learned from my guru, which he told me, Pandit Durgalal ji, ki us zamane mein education of mode was only this, that in the temples, people used to go to hear the kathas of these kathakars. There was no universities, there was no schools, all that. जो आदमी महाभारत की कथा के बारे में जानता था वेदों की पुराणों की कथाएं जानता था वो एजुकेटेड माना जाता था जो इन सब चीज़ों से दूर होता था वो अनएजुकेटेड कहा जाता था तो मोड ऑफ एजुकेशन वॉज दिस ओनली इन द टेम्पल्स दीज कथाकार्स दे यूज टू टेल द स्टोरी ऑफ रामायण पुराणस एंड दैट इज वॉट द डांस हैज ऑलवेज डिपिक्टेड ऑल्सो थ्रू द आर्ट फॉर्म बट बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हिंदुस्तान में हमारे यहाँ पे मुगलों का राज हुआ जिसका बहुत सारा असर डांस फॉर्म पर भी नहीं सारी कलाओं पे हुआ और कथक पे स्पेशली हुआ सबसे बड़ा फर्क ये आया कि कथक जो है मंदिरों से निकल के दरबारों में आ गया In the courts of the Mughals, the dancers used to perform. जहाँ पे पहले हम ईश्वर की आराधना करते थे now सारा का सारा हम लोग entertainment की तरफ चले गए What the king wanted us to do, we used to do that only. Please light on रखिए audience की जहाँ हम पुराणों की कथाएँ करते थे वहाँ पे ठुमरी और गज़ल ने ले ली पर मुझे ऐसा लगता है इसमें कोई ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा कोई नुकसान हुआ क्योंकि जब कोर्ट में गया कला और कलाकार दोनों को समझौता तो करना पड़ा उसकी वजह सबसे ज़्यादा ये थी अपनी ज़रूरत आर्टिस्ट की क्योंकि उन सब लोगों को मोड ऑफ इनकम भी चाहिए था उस वक्त वो कहाँ से करते आर्टिस्ट लोग कैसे अपना घर पालते क्योंकि उनके लिए एक ही यही ज़रिया था to take care of the family. So this was the only art they were knowing it. So jab darbaron mein gaya kathak, the very good salary they used to get it. And they were very happy, whether it was a Mughal courts or the court of Rajasthan. They were all employed there. But thodi thodi cheeze jo jinka star kam hua, wo ye tha ki thoda classicism se thoda sa light thumri ka usme tarane ka add hua. But today it is a very beautiful aspect of Kathak, Thumris, where we do the Abhinaya pieces and Taranas, where we show the skill of our technique there in that Tarana and use Tarana and Thumri, mind it, these both are the subject from the vocal. These Thumris are from the Gayan. Ye Kathak ka hissa nahi the. But Kathak dancers ne usko bahut achhe dhang se apne dance mein incorporate kiya, usko gel kiya. बट इतना ज़रूर है कि इस पीरियड में बहुत सारे गुरुओं को पनाह मिली बहुत सारे अच्छे अच्छे चीज़ों का उद्गमन हुआ इसी टाइम पे मुगल पीरियड में पर आफ्टर दैट
the whole country was fighting for the freedom. And that was the very low period of Indian art, music, and dance. Because there was a main need was to have freedom. The everyone, the poets and the painters and the dancers, they were all writing and painting, all for the independence for this country. And where the dance became very low mood. But at the same time, in the Rajasthan courts, when Rajput Rajas, they used to go for the fight on the... So they used to ask their musicians, okay, today evening you are going to play something very vigorous so that we get charged. So that's how the Pakhavaj Tabla Jugalbandi started. And the dancer in the court of Rajasthan, Jaipur Gharana people gave a beautiful, very strong, very majestic compositions to the art form. Then come the Vartaman, present. Jisko main kehti hun ki it is a golden period of Kathak. Because here, in true sense, Kathak was flourished. Kathak became the classical art form in this Vartman. Us Vartman ki main baat jo kar rahi hun, uske baare mein padhke aapko batana chahti hun ki main kisko Vartman kehti hun. Performing arts ka sarv swarn yug sabit hua Vartman kaal. स्वतंत्र भारत के 50वें दशक में संगीत नाटक एकेडमी की स्थापना हुई दिल्ली में और दिल्ली जयपुर लखनऊ और कुछ अन्य शहरों में कथक केंद्र भी स्थापित हुए इन सब केंद्रों में गुरुजनों को आमंत्रित किया गया और उनका योगदान कला के प्रति बहुत सराहनीय था गुरु शिष्य परंपरा भी इसी काल में पनपी विकसित हुई ये वर्तमान की देन थी कि जहां पर लखनऊ घराना जयपुर घराना बनारस घराना रायगढ़ घराना जैसे बड़े बड़े घरानों की उत्पत्ति हुई यहां पे मैं एक चीज बहुत क्लियर करना चाहती हूं जो मेरी अपनी धारणा है घराने के ऊपर कि मैं ऐसा सोचती हूं गुरुओं से घराने बनते हैं घरानों से गुरु नहीं निकलते जहां अच्छा गुरु बैठ जाता है वो घराना हो जाती है वो जगह सो वेयर एवर द गुरुज वर द दिग्गज वर That place become that gharana. Jiska bahut bada udharan hai Banaras gharana and Raigad gharana. Kaha jata hai ki Banaras gharane mein hum sab jante hain Sitara Devi ji and Gopi Krishan ji, the diggaj, unke father. But their father and their forefathers were student of Lucknow gharana. They went to Achan Maharaj ji and Bindadin Maharaj ji to learn and then came back to Banaras and started doing their own style. Banaras is a land of temples, jahan pe natya ko bahut zyada prosahan diya jata hai, achhi-achhi kathaon pe dance kiya jata hai. Wahin pe ye wo jagah thi jahan Draupadi ji raharan, jaise Krishna Leela, kyunki mandiron ki jagah thi, wahan pe inhi leelaon ki taraf se hi kathak ko dikhaya jata tha, logon aam logon ke beech mein prastut kiya jata tha. But सारे गुरुजन जब अपने शहर में वापस आए तो उन्होंने अपना घराना इजाद किया जिसका नाम था बनारस घराना और फिर धीरे-धीरे आर्टिस्ट का अपना इनपुट अपनी चीजें निकले और वो बनारस घराना विकसित हुआ पर एक चीज और थी मैं जब जयपुर घराने की बात करूं या लखनऊ घराने की बात करूं उन दिग्गज कलाकारों में मैं समझती हूं नारायण प्रसाद जी ने बहुत सारे कवित लिटरेचर दिया जयपुर घराने को उनके बहुत सुंदर-सुंदर छंद हैं बहुत सुंदर-सुंदर कवित हैं टाइम बहुत कम है शायद मैं ना पढ़ सकूं सारे के सारे जैसे नारायण प्रसाद जी का बहुत सुंदर एक कवित है गेंद खेलत हिरत फिरतत करत छल छल कार दी में कूद गए मार गोता नाग जी के पास जब तब पहुंच गए नागिनों से कहने लागे उठाओ नाग देव को नागिने फिर चमक उठी तुम हो बाल गोपाल लाला हमको आत है तरस तुम पर इज अ वेरी वेरी बिग लमसम कवित नारायण प्रसाद जी हैज रिटन मेनी मेनी कवित एंड गिवन द साहित्य टू द जयपुर घराना वहां पर लखनऊ घराना में बिंदादिन महाराज जी ने राधा कृष्ण की छेड़छाड़ पे अनेकों अनेकों ठुमरियां लिखी यहां तक कि उन्होंने उनका म्यूजिक भी सेट किया दे वर फुल आर्टिस्ट
गायन वादन नृत्यम तीनों में निपुण लोग हुआ करते थे उस जमाने में. सुंदर लाल गंगानी जी ने बहुत सारे गीत लिखे, ठुमरी नहीं गीत लिखे. का कहूँ कुछ सुनत नाही, समझाओ यशोदा कन्हैया की मैया. नित नित करके झगड़ो हमसे, रोकत गैल तुम्हारो कन्हैया. इन सब की वजह से कथक को एक साहित्य मिला जो आज का साहित्य था, वर्तमान का साहित्य था. और दूसरी तरफ भारत के वर्तमान ने हिंदुस्तान को बहुत बड़े बड़े दिग्गज सोलिस्ट दिए. यहाँ पे मैं एक बात फिर अंडरलाइन करना चाहूँगी, इंडियन क्लासिकल आर्ट फॉर्म इज एक्चुअली सोलो परफॉर्मिंग आर्ट. द ट्रेंड हैज चेंज बट टिल डेट वी रिस्पेक्ट द डांसर हु परफॉर्म सोलो एंड शो द अथॉरिटी ऑन दैट सब्जेक्ट, हर और हिज सब्जेक्ट. उस जमाने के मैं उनको वर्तमान में गिनती हूँ क्योंकि उन्हीं को देख के हम सब लोगों ने डांस सीखा है. श्रीमती सितारा देवी जी, पंडित बिरजू महाराज जी, श्रीमती दिमयंती जोशी जी, कुमारी रोशन कुमारी जी, श्रीमती माया राव जी, गोपी कृष्ण जी, कुमारी उमा शर्मा जी, श्रीमती गुरुमला नागर जी, श्रीमती रोहिणी भाटे, श्री मोहन राव कल्याणपुरकर जी, श्री तीरथ रामन दास, गुरु सुनैना हजारीलाल जी, पंडित दुर्गालाल जी, अनेकों गुरुओं ने एक टेक्निक दी कथक को. देर वॉज ए टाइम, वेरी सॉरी टू से, कथक आर्टिस्ट शायद इस चीज़ से एग्री नहीं करते, देर वॉज ए टाइम लोग कथक को कहते थे कि ये क्लासिकल आर्ट फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है जितनी भरतनाट्यम है या कथक के लिए. इन सब गुरुओं ने कथक को वो मुकाम दिया है, उसकी टेक्निक को, उसकी रिच, उसको रिच बनाया, उसको एक अपना साहित्य दिया. लखनऊ घराने में जैसे बहुत सुंदर सुंदर बंदिशें, क्योंकि मैंने भी रेवा दीदी से डांस सीखा है 2 साल, नग्गी थर्री कुकू तक तक झिनक झिनक तक धा, क्या सुंदर खनक वाले बोल हैं. और बहुत अच्छे अच्छे पखावज के तबले के बोल, गद दिन नग तिटा गिरे किट तक तक ताधा कर. इस तरह से जयपुर घराने की बहुत सारी बंदिशें हैं. जयपुर घराने की जो बंदिशों की अगर हम बात करते हैं तो मैं क्योंकि जयपुर घराने की शागिर्दा रही हूँ पंडित दुर्गालाल जी की, देवीलाल भैया से भी मैंने सीखा है, तो मुझे हमेशा से लगा कि पहली बात हमारे गुरुजी का एक अंदाज था कि वो अंग ही नहीं सिखाते थे जब तक वो बंदिश याद ना हो जाए. एंड बिलीव मी इट वॉज़ ए वेरी टफ जॉब टू रिमेंबर दैट बंदिश, बिकॉज वो बंदिश 4-5 आवृत्तियों की होती थी, उसके बोल इतने कठिन होते थे, लय इतनी बदलती रहती थी उसमें. उसके बाद गुरुजी कहते थे हाँ अब खड़े हो जाओ, अब इसका अंग सिखाऊंगा. बट उसका फ़ायदा ये होता था कि दैट बंदिश वॉज इंजेक्टेड इन अवर वेंस, कि अगर रात को सोते हुए भी उठ के गुरुजी कहते थे ना वो तीन ले वाली त्रिपल्ली करके दिखाओ, तो हम खड़े होकर कर सकते थे वो त्रिपल्ली, क्योंकि वो हमारी वेंस के अंदर, हमारे ब्लड के अंदर घुस गई हुई थी. हमको, हमने उसको इतनी उसकी पढ़ंत करके उसको अपने अंदर समा लिया हुआ था. मैं अपने गुरुजी की जो कुछ बंदिशें हैं जो इंद्रायणी और सरिता और इन लोगों से आपके सामने प्रस्तुत करूँगी, बट उससे पहले फिर मैं थोड़ा सा और गुरुओं के बारे में बात करके फिर मैं दिखाना चाहूँगी जयपुर घराने की कुछ चीज़ें. मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर रही हूँ, जब मैं बॉम्बे में आई थी आफ्टर मैरिज, आई केम टू दिस सिटी एंड आई वॉज रियली मेस्मराइज्ड, ऑल्दो आई हैव सीन सितारा देवी जी इन दिल्ली ऑल्सो एज ए चाइल्ड, एज ए यंगर, वो जब कमानी में आके परफॉर्म करते थे. सुनील भाई नमस्कार, आप सब ने, हम सब ने एक साथ वो परफॉर्मेंसेस देखी हुई हैं जब सितारा देवी जी आती थी, रोशन कुमारी जी आती थी, सुनैना हजारीलाल जी दिल्ली में आती थी. आई नो व्हेन आई वाज अ चाइल्ड व्हेन आई हैव सीन हर इन आईसीसीआरएफ थिएटर, मतलब बहुत मैं आश्चर्यचकित रह जाती हूँ. टुडे आई एम सिटिंग हियर एंड आस्किंग माई स्टूडेंट टू डांस एंड टिल डेट सुनैना हजारीलाल जी डांस हरसेल्फ एज ए सोलिस्ट. सो इट इज़ अमेजिंग उस जमाने का जो रियाज है. सितारा देवी जी व्हील चेयर पर बैठ के भी पैरों से अपना कुछ ना कुछ करती रहती थी, भाव करती रहती थी. क्या अमेजिंग एनर्जी बिहाइंड दैट, पैशन अबाउट डांस, पैशन बींग ए वेरी गुड डांसर. मैंने तो देखा सितारा देवी जी का एक बार फोटो सेशन करने के लिए गए तो सितारा देवी जी ने तकरीबन आधा घंटा तो मेकअप किया. शी वॉज सो यू नो फुल लेफ, वो अपने आप को जितना प्यार, अपने आप को प्यार करना मैंने उन्हीं से सीखा है.
कि यू हैव टू लव योर सेल्फ देन ओनली यू कैन पीपल विल एडमायर यू इफ यू डोंट एडमायर योर सेल्फ नोबडी विल एडमायर यू दैट वॉज हर से तो मेकअप करते रहना शी वॉज नॉट रेडी टिल द टाइम जब उनको लगे कि मैं बहुत सुंदर लग रही हूँ एट द एज ऑफ 76 आई आज सुहानी टू टेक हर इंटरव्यू एंड शी टुक ऑलमोस्ट 1 hour टू डू द मेकअप एंड देर वॉज अ यंग बॉय हु वॉज टेकिंग हर फोटोशूट एंड खुल्लम खुल्ला शी वॉज फ्लर्टिंग विद दैट 26 ईयर्स ओल्ड बॉय वो दैट बॉय वॉज यू नो शेकन कि हाउ दिस वुमेन एट दिस एज कैन यू नो फ्लर्ट विद मी बट दैट वॉज हर आर्ट दैट वॉज हर कला सो ऐसे ऐसे दिग्गज कलाकार वर्तमान ने हमें दिए वहीं पे मैं ऐसा सोचती हूँ उमा शर्मा जी ने जब रास में महारत हासिल की और फिर एक सुंदर साहित्य सूरदास मीरा को कथक से जोड़ा हरिदास जी को कथक से जोड़ा मेरा नाम बचपन में उमा शर्मा था ब्राह्मण लड़की हूँ मैं 12 साल की थी 13 साल की थी पहला परफॉर्मेंस करने के लिए जब सप्रू हाउस हमारे यहाँ पे मॉडर्न स्कूल के पास में एक हॉल हुआ करता था तो वहाँ पे जब मैं पहुँची तो अगले दिन उमा शर्मा यंग कथक डांसर ऐसे करके आर्टिकल निकले सेकेंड डे मैं गुरुजी की क्लास से नीचे उतरी तो उमा जी ने मेरी तो क्लास ले ली वहाँ पे नाम बदलो एंड बींग ए शी वॉज ए ब्यूटिफुल एंड उनका दबदबा था दिल्ली में उस वक्त लाइक ए पुअर गर्ल आई केम होम एंड क्राइंग डैडी उमा जी सेइंग कि आई मस्ट चेंज माई नेम कहते वेरी गुड यू मस्ट थैंक हर यू आर डोगरा वी आर फ्रॉम जम्मू वी आर डोगरा पुट योर नेम उमा डोगरा आई टिल डेट आई थैंक उमा शर्मा जी दिस उमा डोगरा प्रोडक्ट इज गिवन बाय दैट इज कॉल्डिंग टू मी 70वें दशक तक कथक सिर्फ दिल्ली जयपुर या लखनऊ तक सीमित नहीं रहा श्रीमती माया राव जी ने बेंगलोर में साउथ में जाके मोहन राव जी ने कर्नाटक में कुमुदनी लाखिया जी ने गुजरात में अहमदाबाद में सुंदरलाल गंगानी जी ने बड़ौदा में सितारा जी गोपी जी रोशन कुमारी जी सुनैना हजारीलाल जी रोनी भाटे जी ने महाराष्ट्र में और शोभा कोसर जी ने पंजाब में जाकर इसका प्रचार किया किस तरह से वो जो सिर्फ राजस्थान और लखनऊ की बात होती थी वहाँ से दिल्ली की अकेडमी ने उसको जो उसका विस्तार किया है और ये बड़े बड़े गुणीजन जिनके मैंने नाम लिए इन लोगों ने इसका प्रचार सारे भारत में फैलाया इस चीज़ को हम लोग कहते हैं कि कथक नॉर्थ का है नहीं मैंने तो महाराष्ट्र में भी कथक को जितने अच्छे कथक डांसर्स महाराष्ट्र में हैं मैं तो गिनती करूं तो महाराष्ट्र में ज़्यादा है दिल्ली में कम है हमारी सुनैना हजारीलाल जी यहाँ बैठी हैं सितारा जी यहाँ रहते थे गोपी कृष्ण जी यहाँ थी रोहिणी भाटे जी यहाँ पे दिमयंती जोशी जी बॉम्बे में थी वहाँ पे पंडित दुर्गालाल जी थे बिरजू महाराज जी थे रेबा दीदी थी उमा शर्मा जी थी बट हमारे कथक का प्रचार महाराष्ट्र में भी उसी बलबूते पे हुआ जैसा दिल्ली में हुआ फिर ICCR का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है डांस को प्रमोट करने का विदेशों में और गुरु शिष्य परंपरा इसी वर्तमान काल में स्थापित हुई 70वें दशक के अंत में 80वें दशक बहुत अच्छे अच्छे यंग डांसर इस फील्ड को गुरु शिष्य परंपरा से ही मिले वो बस मेरा महाराज जी के स्टूडेंट्स हों या सितारा देवी जी के स्टूडेंट्स हों द फ्यू नाम आई वॉन्ट टू मैंशन हेयर शुभना नारायण जी शाश्वती सेन प्रेरणा श्रीमाली अदिति मंगलदास राजेंद्र गंगानी जी काजल मिश्रा जी कैलकटा ऑल्सो यू नो मनीषा साठे जी मंगला भट्ट चांद गिरधर जी कमलनी नलनी जी उमा डोगरा सो ये सारी बात मैंने यहाँ तक इसलिए आपको बताना चाहिए थी कि ये युग था एकल नृत्य का सोलो डांस परफॉर्मिंग का टिल दैट टाइम डांसर ऑलवेज वॉन्टेड टू डांस एंड शो द रेपर्टवार विच ही और शी हैज लर्न फॉर 17-18 ईयर्स गिवन टू द फील्ड इट वॉज नॉट 5 years प्रोडक्ट और 6 years प्रोडक्ट टूडे डांसर्स आर मेड इन 5, 6, 7, 8 years and they go out, make their own institution and become gurus. Nothing bad in that. I'm happy.
But at the same time, जब आपकी नींव मजबूत नहीं है तो उस पेड़ का, उस पौधे का गिरना लाजमी है. वो पौधा कुछ समय के बाद में गिरेगा ही गिरेगा. वो नाम अपने आप में ख़त्म होगा ही होगा. उस समय के साथ हा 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 करके वो नाम शायद जागृत हो जाए, बट इट हैज़ टू फिनिश बिकॉज उसकी जो जड़ें हैं वो मजबूत नहीं हैं. मैंने 17 साल अपने गुरुजी के पास में सिर्फ 3 ताल सीखा. ओनली 3 ताल इन 17 ईयर्स. बट टू माई स्टूडेंट्स आई हैव टॉट अनदर 10 ताल्स. हाउ? बिकॉज माई नीव्स वर सो स्ट्रांग आउट ऑफ दोज. एंड आई हैव नॉट, माई गुरुजी पास्ड अवे एट द एज ऑफ 42. आई वॉज अ यंग 29 ईयर्स ओल्ड स्टूडेंट ऑफ कथक. And I have this much sabak of my Guruji. But it was my love for the art form, my blessing of my Guruji, that this mutthi became open and I taught to all my students. I created so many things with his blessings and created a huge empire of Kathak in this city. Very proudly I can say, I was the first dancer who introduced the Young Dancer Festival Raindrops in this city. At that time, I was myself a young dancer because I was going through that suffering. Nobody used to give stage to the young dancer. After my Guruji's death, for almost 5 years, nobody invited me in Delhi. I used to wait. I get performance in Delhi and show my Guruji's work, but no. So I determined, no, I will not let my Guruji die and his work die. And I will start doing the things where I live. And today, I don't know people agree or not, but there are many dancers in this city who are big name today, big gurus, have started with Raindrops. Am I right, Jhelamji? You did. So, but this platform was given to all the young dancers from a young dancer. I myself was a young dancer at that time. मैं आती हूँ अपने घराने पर, जयपुर घराने की बात करते हुए, मेरे गुरुजी का सबक करते हुए, और कुछ चीज़ें मेरे स्टूडेंट्स आपके सामने प्रस्तुत करेंगे उन चीज़ों को. बट मैं जयपुर घराने के बारे में तो सारी दुनिया जानती है, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है. आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट पंडित दुर्गालाल जीज स्टाइल ऑफ कथक. ही वॉज अ फर्स्ट कथक डांसर हु इंट्रोड्यूस्ड उठान इन कथक. उठान इज ए रेपर्टवार ऑफ तबला. तबले पे उठान बजती थी, पखावज पे उठान बजती थी. बट ही हिमसेल्फ वॉज ए पखावज प्लेयर, प्रोफेशनल पखावज प्लेयर. ही वॉज master of gaiki, he was master of playing. His brother also, he was a very good singer, Devilal Bhaiyaji, and very good tabla player. And my Guruji was again tino kalao mein nipun. To ye jo uthan thi, ye ang se karna mere Guruji ne shuru kiya tha. Aaj ke is daur mein jo main prastut karengi, main chahungi ki un uthano ko prastut kiya jaye jo mere Guruji ne ijad ki hain. मेरा लेसन नहीं, मेरे गुरुजी का लेसन आपके सामने. थोड़ा सा इंद्रायणी प्लीज, एंड प्लीज गिव अ बिग हैंड टू सत्यप्रकाश हु हैज कम हियर टू सपोर्ट मी. थोड़ा सा 3 ताल में इंद्रायणी आपके सामने कुछ उठाने प्रस्तुत करेगी, और थोड़ी सी कसक मसक जो हमारे गुरुजी ने हमें सिखाई है. दिन त्रिक दिन दिन दा दा तीट दा ता दिन दिन दा तीट दा त्रिक दिन दिन ता तीट ता त्रिक दिन ता दिन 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 दा थे थे ता ता आ थे थे ता ता ना दिन त्रिक दिन ता तीट ता त्रिक दिन ta din da din da no
ya ra ba ra te ra cha da pandra wrist and chest movement ta da din din da te ta da uthan pehli wali ta din din da te ta no tin ta te ta te ra cha da te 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 din din da da te ta da din isi ka dusra na das ya ra ba te ra cha da te te da din ta din din da din ta din din 13 se 9 10 11 12 ta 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 da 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 ta din din isko uthan kehte hain alag alag matra se uthke sam pe aana aur angon se aana angik se trik tin tin ta te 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 da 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 a din ta din आठ के बाद ना दिन ता दिन दिन ता ते ता ते ते ता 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 आ ते ते ता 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 दा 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 ता दिन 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 ता दिन ता दिन दिन ना ता दिन ठीक है दिन ता ते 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 हल्का हल्का कलाई का इस्तेमाल गर्दन के डोरे का इस्तेमाल ये उठानों में मेरे गुरुजी ने इजाद किया ना तिन दा दिन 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 दा ते दा सम से करेंगे आलिंगन वाले इसमें थोड़ा सा आलिंगन का टच है ये मैंने इजाद की है गुरुजी के शिवा dig dig the ta the ta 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 da dig dig the ta the ta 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 da ta the ta the ta the ta the ta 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 da da ta ta da ta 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 da kya baat hai ha din ta din din da te te na din trik din ta te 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 शाबाश नैनी एक ठाट करो गुरुजी के जयपुर घराने की बहुत फेमस ठाट है ये और जब मोहन राव जी हमारी क्लास में आए थे तब उन्होंने ये ठाट का अंग जो है हमें सिखाया था इसकी तिहाई मैंने बदल दी है बट ये अंग सारा का सारा मोहन राव जी का है धा दिन ता दिन दिन धा तेट धा ना थोड़ा जहां से शुरू करो तेरा चौदह पंद्रह ता आ थे तद थे तद थे तद थे टिक दा तद थे टिक दा तद आ थे तद थे तद थे तद थे टिक दा तद थे टिक दा तद ता थे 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 आ टिक दा तद कोई आमद करोगे गुरु जी की कौन सी वाली करोगे वाह ये भी मोहन राव जी ने आके सिखाई हुई है ये बहुत सुंदर आमद है तबले के बहुत सुंदर बोल हैं और बहुत अच्छी कटिंग है इसमें लय की सत्या के लिए पढ़ंत करती हूँ सत्या को धाद रख धी किट धा धा तीट धागे धी के ना तीट क तान किट धान धा धा तीट धा धा तीट धा तीट धागे धी के तेरी कता कड़े ना कतारी कड़े तक तारी कड़े तक तारी कड़े तक ने ता कड़े दान दान धा तीट धा धा तीट धा किटे दान दान धा ता धा नान कर तक ता नान कर तारी कड़े तारी कड़े तक ने ता कड़े ता कड़े दान धा ते दान दान धा कड़े दान दान धा ते दान दान धा कड़े दान दान धा ते धा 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 ये बहुत सुंदर जयपुर घराने की कंपोजिशन है
ಹಾಗೆ ಜೀಗೆ ನಾಗೆ ತಿಟ್ಟ ಕಟ್ಟಾನ ಕಿಟ್ಟ ಧಾನ ಧಾತಿಟ್ಟ ಧಾತಾ ತಿಟ್ಟ ಧಾತಿಟ್ಟ ಹಾಗೆ ಜೀಗೆ ನಾಗೆ ये तीन ताल की जितनी भी कंपोजिशन है ये मेरे गुरुजी की है और गुरुजी को ही ध्यान में रखते हुए कुछ थोड़ा सा धमार ताल जो मैंने इजाद किया है वो आपके सामने सरिता एंड दीक्षा थोड़ा सा इसकी द्रुत में रखेंगे दे ट दे ट दा ग दी उपज तबला प्लेयर ही बजाता है डांसर फॉलो करता है तो उपज को करने के लिए ठीक है आप सीखें क्लास में बट तबले को चुप रहने दीजिए आप कर लीजिए तो ये थोड़ी सी ट्रेनिंग मैंने अपने बच्चों को दी है कि उपज तो अपने आप थोड़ी सी दो ही उपज करो पर अपने आप करो और तबले के ठेके को सुनने की आदत डालो चीजें करेंगे पढ़ने
कर ये देखने नगन बोले इधर ये पढ़ंत भी जो है कथक का एक बहुत मेजर अंग है और कथक डांसर कंप्लीट नहीं है इफ ही और शी डजंट नो हाउ टू डू द पढ़ंत और मोस्टली मेरे को बहुत खुशी है कि बॉम्बे में वट एवर इज द रीजन द डांसर्स आर वेरी परफेक्ट वेयर द पढ़ंत इज कंसर्न और बहुत मजा आता है ऐसे डांसर्स के सामने डांस करने में भी दीक्षा इज अ वेरी यंग डांसर आज मैंने इसको यहाँ खड़ा कर दिया है मैंने कहा टाइम आ गया है थोड़ा निकलो बाहर ये देवीलाल भैया जी के बोल थे जो मैंने मेरे को गुरुजी ने तीन ताल में सिखाए थे जिसको मैंने दमार में फिट किया था जो लास्ट का छंद है उसको एक दूसरे से करते हुए करके दिखाएंगे थोड़ा उसको जुगलबंदी का रूप देंगे सरिता आप स्टार्ट करो on time, maybe before the time. जिस तरह से ये कथक में इस तरह से लय तत्कार सुंदर अंग की compositions, चक्कर का इस्तेमाल होता है उसी दूसरी तरफ अभिनय पक्ष भी कथक का बहुत strong है हम लोग अभिनय जो है वो पहले गत निकास से ही शुरू करते हैं हमारे introduction to the कथक अभिनय comes through गत निकास बिल्कुल एक सहज सुंदर ढंग से एक डांसर खड़ा होता है
श्रृंगार रस का रूप नजर आता है. उसके बाद में हम लोग छोटी छोटी वंदनाएं सिखाते हैं, फिर उसके उसमें भक्ति रस आ जाता है थोड़ा सा. बट जहाँ पर ठुमरियों की बात आती है, आई डोंट नो, आज की जनरेशन बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत जल्दी सब सीख जाती है. मैंने शायद जब पहली बार ठुमरी सीखी थी, मेरे को डांस सीखते सीखते 8-9 साल हो गए थे, तब गुरुजी ने मुझे एक ठुमरी सिखाई थी, मोहे छेड़ो ना नंद के सुनो. बट ये जो अभिनय पक्ष है, मुझे ऐसा लगता है विद द एज विद द टाइम और ज़्यादा निखरता चला जाता है. सेम कंपोजिशन आज अगर मैं नाचती हूँ, उसका मूड अलग होता है. जो मैंने आज से 40 साल पहले नाची थी, वो बड़ा एक अलग रूप था. अंडरस्टैंडिंग ऑफ दैट कंपोजिशन वाज वेरी डिफरेंट फॉर मी. कहते हैं ना कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है. बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा. वो दीदावर जो पोएट की उस पीछे की खुशबू को समझ सके कि पोएट कहना क्या चाहता है. बट विद द टाइम आई लर्न वन मोर अनदर थिंग कि पोएट जो भी कह रहा है वो उसकी सिचुएशन, उसका टाइम, वो किस माहौल में था, वो एक अलग है. जिस वक्त में मैं उसको सुन रही हूँ, जिस वक्त में मैं उसको समझ रही हूँ, मेरा दिल उसको कैसे रिएक्ट करता है, फॉर मी दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. माई आर्टिस्ट विद इन मी इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टू मी. I give freedom to my artist inside me to explore that journey, those lines, how to use those lines which writer has written maybe 1,000 years back, if we take the Sanskrit 3,000, 5,000 years back, or if we are using the Sur Bhajans 500, 600 back. So it is the understanding with the time, how you change, how you grow. आपके सामने जो मैं चीज़ अभी स्टूडेंट से करवाने वाली हूँ, आज मैं खुद बिल्कुल नहीं डांस करने वाली. मैंने ठान ही लिया था कि लेग डैम है तो लेग डैम ही रहने देंगे. ठीक है सुपना जी, प्रोग्राम अलग से होगा. हमारे कथक में ठुमरियाँ डांस नाचे जाते हैं, बट आज आपके सामने ठुमरी नहीं करूँगी, नहीं प्रस्तुत करवाऊँगी. इज देयर समबडी? ओके, सो वी आर गोइंग टू प्रेजेंट वन अष्टपदी. This is the second Ashtpadi which I created. First I created the Dheera Samire, and that is one of my favorite Ashtpadi. But today my two students Indraini and Sarita are going to present Sakhi He Keshi Mathanavadaram. सखी हे केश
शिमथनम् शयानम् किसलय
Other art form, people can't say that Kathakiyas don't do the abhinay. We do, and we also choose the Sanskrit literature. Hai ki nahi Sunil bhai? Friends, thank you very much. And I would like to thank all of you who are here sitting and came, Sun Energy, from all the way. The gurus like you are a big, big, you know, encouragement for all of us. Sunil bhai, who came all the way.
But thank you very much. And all the dancers, Gauri is there, Sheila Ji is there. Thank you very much, friends. I love you all. Jhelam Ji, thank you. Piyush, everyone. Thank you. And please, Indraini, Sarita, Satyaprakash, Diksha, please come on the stage.